दिल्ली खड़ी है हमारी मेहनत पर। दिन हो या रात काम रुकता नहीं। सड़कें, बिल्डिंग, पुल सब पसीने और मशीनों की ताकत से बनते हैं। इस जमीन के अंदर जाता हूं क्योंकि असली काम नीचे छुपा होता है। गहराई समझनी पड़ती है। ऊंचाई पर काम करता हूं, नीचे की गलती ऊपर नहीं छुपती। संतुलन और भरोसा दोनों साथ रखने पड़ते हैं। धीरे चलता हूं लेकिन रास्ता हमेशा मजबूत छोड़ता हूं। जल्दबाजी सड़क नहीं बनाती। घूमता रहता हूं तभी सब जुड़ता है। एक पल रुका तो पूरी रफ्तार टूट जाएगी।